welcome to Prepare for Roulette with me. In this video, we are going to elaborately answer the question that though India is federal in nature, but its soul is unitary. How? फेडरल और यूनिटरी फीचर्स हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो द वीडियो लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन. इन लेजिस्लेटिव मैटर्स यूनियन पार्लियामेंट्री इज़ मोर पावरफुल. सेंट्रल के पास ना सिर्फ यूनियन लिस्ट एंड रेसिडुअरी पावर्स का ही एक्सक्लूसिव कंट्रोल नहीं होता, बट उसका डोमिनेंस कॉन्करेंट एंड स्टेट लिस्ट पे भी होता है. ये ज़रूरी भी है क्योंकि कंट्रीज़ के लॉज में यूनिफॉर्मिटी बनी रहनी चाहिए. एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में भी यूनियन स्टेट से ज़्यादा पावरफुल है. स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल और सुपरविजन में काम करना होता है. स्टेट को उसकी एग्जीक्यूटिव पावर्स लॉ के अकॉर्डेंस में एक्सरसाइज करनी पड़ती हैं जो पार्लियामेंट ने बनाई हैं. सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट को डायरेक्ट भी कर सकता है कुछ नेसेसरी स्टेप्स लेने के लिए फॉर प्रॉपर रनिंग ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. लेकिन अगर स्टेट फेल हो जाता है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग प्रॉपर वर्क करने में, तो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन पे प्रेसिडेंट रूल लग जाता है अंडर आर्टिकल 356. और फाइनेंशियल मैटर्स में प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि वो ऑल्ट्रेशन करे इनकम टैक्स के अर्न रेवेन्यूज़ के डिस्ट्रीब्यूशन का बिटवीन द सेंटर एंड द स्टेट. सेंटर के पास लोन्स एंड एड देने की भी पावर होती है स्टेट गवर्नमेंट को. द कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया and the Finance Commission of India, which are the central agencies, also have control over the state finances. अब इससे conclusion क्या निकल के आता है कि the Sarkaria Commission emphasized cooperative federalism in India. It is a fact that India has a strong central government, but it should not always try to interfere in the matters of the state. Both the government should respect one another's power or authority and work harmoniously.